हेलो दोस्तों, संजीवनी आयुर्वेदिक उपचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हल्दी कफ सिरप के बारे में, जो महावीर एंड महावीर कंपनी बनाती है। ये अडुलसा प्लस तुलसी युक्त है। सर्दी, खांसी, धूम्रपान जन्य एवं एलर्जिक कफ और बंद नाक में अत्यंत गुणकारी औषधि है। इसकी पैकिंग के बारे में बात करें तो दोस्तों, ये 200 ml की पैकिंग है इसकी, और इसके MRP जो है वो 145 रुपीज़ है। ये 100 ml का भी आता है, 450 ml का भी आता है। फ़िलहाल मेरे पास 200 ml का है। दोस्तों, इसके डोज के बारे में बात करें तो इसे अडल्ट को 2 से 3 चम्मच लेना है, और बच्चों की बात करें तो बच्चों को इसे 1 टीस्पून देना है। दोस्तों, इसकी एक्सपायरी की बात करें तो इसकी 2 साल की एक्सपायरी है, और ये सर्दी खांसी के लिए बहुत ही गुणकारी औषधि है। दोस्तों, इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो इसमें हल्दी है, अडुलसा पत्र है, तुलसी पत्र है, लिंदी पिंपर है, बेहड़ा है, भारंगी है, काकड़ सिंह है, फ्रेश अदरक है, कपूर है, रिंगी मूल है, ज्येष्ठ मध है, काली मिरी है, अजवाइन है, पुदीना फूल है। ऐसे इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया ये हल्दी कफ सिरप है। ये बहुत ही गुणकारी औषधि है। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ये पूरी तरीके से नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया हल्दी कफ सिरप है। आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं, ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, मैं ऐसे ही आयुर्वेदिक हेल्थ रिलेटेड वीडियो डालता रहता हूँ। दोस्तों, आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।